नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube चैनल SBCL अंडाल में। मैं आपको आज इस वीडियो में अलजेब्रा का पार्ट 4 बताऊंगा। मैं छोटे छोटे पार्ट में वीडियो बता रहा हूं और उस पर जो भी बेस्ड क्वेश्चन है वो आपको दे रहा हूं ताकि आपका फुल कॉन्सेप्ट उसके ऊपर बने। तो मैं आपको इस वीडियो में जो बता रहा हूं इसका संबंध पार्ट 3 वाले वीडियो से है, इसलिए आप पार्ट 3 पहले देखें, उसके बाद ही ये वीडियो देखें तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो देखिए दोस्तों, हम लोग इसे बनाने के बाद आप बिना पेन और पेपर का बना सकते हैं पहले, लेकिन मैं आपको डिटेल बताऊंगा। उसके बाद ही आप संतुष्ट होने के बाद ही आप जो है बिना पेन और पेपर का बनाइएगा। तो देखिए, a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर इज इक्वल टू 2a माइनस बी माइनस सी माइनस 3। देन फाइंड द वैल्यू ऑफ a माइनस बी प्लस सी। यहाँ पे कुछ भी दिया जा सकता है, ए बी सी का कुछ भी वैल्यू निकालने के लिए कहा जा सकता है। ये वाला पोर्शन ऑलमोस्ट सेम रहता है हमेशा। ये CGL के या SSC के प्रीवियस एग्ज़ाम में पूछा गया है। तो देखिए दोस्तों, हम लोग पहले इसे विस्तार में बनाते हैं डिटेल में, उसके बाद हम लोग शॉर्ट में बनाएंगे। a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर बराबर 2 को अगर हम लोग ब्रैकेट के अंदर ले जाएं तो लॉ ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन के आधार पर 2a माइनस 2b माइनस 2c माइनस 3। a स्क्वायर हमने ये बताया था कि a का जितना पोर्शन है उसको एक साथ लेके आ जाना है, और ये जो माइनस 3 है आप इसे 3 बार में ब्रेक कर दीजिए। इससे क्या फ़ायदा होगा, देखिए a स्क्वायर ये वाला पोर्शन को लेके आइए माइनस 2a, और एक माइनस 1 को इधर लेके आ जाइए तो प्लस 1 हो जाएगा। इसी प्रकार b वाले को बी स्क्वायर, और ये जो b वाला पोर्शन है माइनस जब इधर आएगा बराबर का तो प्लस हो जाएगा इस बार, प्लस 2b, और एक माइनस 1 इधर लेके आ जाइए तो प्लस 1। सिमिलरली c स्क्वायर वाला पोर्शन, c स्क्वायर माइनस ये जो बराबर के इधर आएगा तो प्लस 2c, और एक माइनस 1 इधर आने से प्लस 1 बराबर 0। सारा का सारा हमने इधर लेके आ गए। देखिए 2a इधर आ गया, 2b आ चुका है, 2c आ चुका है, एक 1 यहाँ पे, एक 1 यहाँ पे, और एक 1 यहाँ पे। इस तरह से सारा आ गया। अब आप यहाँ पे गौर कीजिए, ये एक फार्मूला में सज जा रहा है। क्या फार्मूला है दोस्तों? a स्क्वायर माइनस 2ab प्लस बी स्क्वायर, मतलब a माइनस बी का होल स्क्वायर। इसी प्रकार इसका देखिए b प्लस 1 का होल स्क्वायर, इसका देखिए c प्लस 1 का होल स्क्वायर बराबर 0। इसलिए मैंने आपको कहा कि आप पार्ट 3 वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि उसमें ये साफ तौर पे मैंने समझाया है किस तरह से। ऐसे भी आप देख लीजिए, a स्क्वायर माइनस 2ab प्लस बी स्क्वायर, अगर हम लोग इसे तोड़ेंगे a स्क्वायर माइनस 2ab, अगर कुछ भी b नहीं है तो 1 ले लेते हैं हम लोग, प्लस 1 का स्क्वायर मैंने b स्क्वायर। देखिए फार्मूला में सज जा रहा है, इसी को हम लोग a माइनस बी का होल स्क्वायर में लिख दे रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, मैंने जो पार्ट 2 वीडियो में बताया है उसका संबंध अब देखिए। अगर स्क्वायर का सम अगर 0 होता है तो वो इंडिविजुअली 0 होता है, ये मैंने आपको पहले बताया है। तो इसका मतलब है दोस्तों, a बराबर 1 हो जाएगा, b बराबर माइनस 1 हो जाएगा, और c बराबर माइनस 1 हो जाएगा। क्योंकि ये जो पार्ट है इतना बराबर 0 तो a बराबर 1 हो जाएगा, इतना बराबर 0 लिखेंगे तो b बराबर माइनस 1 हो जाएगा, इतना बराबर 0 लिखेंगे तो c बराबर माइनस 1 हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोगों को a का मान पता चल गया, b का मान पता चल गया, और c का मान पता चल गया। अब हम लोगों को जो भी वो लोग वैल्यू निकालने के लिए कहेंगे, जैसे ये कहे हैं वो लोग इसका मान निकालिए, हम लोग यहाँ पे पुट कर देंगे तो हम लोग का आंसर आ जाएगा। क्या है? a माइनस बी प्लस सी, इसका वैल्यू पूछा है। तो a का वैल्यू आया हम लोगों का 1, माइनस b का वैल्यू है हम लोगों का माइनस 1, और c का वैल्यू है हम लोगों का माइनस 1। तो देखिए दोस्तों, ये माइनस और माइनस मल्टीप्लाई होके प्लस 1 हो जाएगा, और ये प्लस और माइनस मल्टीप्लाई होके माइनस 1 हो जाएगा। माइनस प्लस कट जाएगा, 1 आंसर आ जाएगा दोस्तों। तो मैंने यहाँ पर आपको ये थोड़ा विस्तार से बताया है समझा करके, क्योंकि जब तक आपका कॉन्सेप्ट डेवलप नहीं होगा आप उसे शॉर्ट बनाएंगे लेकिन अंदर से सेटिस्फाइड फील नहीं करेंगे। इसलिए पहले डिटेल में मैंने बता दिया है। अब आप देखिए आपका मकसद क्या है। आपका मकसद है a का वैल्यू पता करना, b का वैल्यू पता करना, और c का वैल्यू पता करना। आप यहाँ से ज़रा सा मिलाइए इस पोर्शन को, यहाँ पे जो पोर्शन दिया गया है इस पोर्शन से ज़रा सा इसको मैच कीजिए इस वैल्यू को। आप देखेंगे कि आप कुछ ऑब्जर्व कर पा रहे हैं। a का साइन यहाँ पर कुछ नहीं है तो प्लस है, देखिए a का वैल्यू प्लस में 1 है, b का वैल्यू माइनस में है, देखिए b का वैल्यू माइनस 1 है,
सी का वैल्यू माइनस में है, यहाँ देखिए सी का वैल्यू -1 है। यानी कहने का मतलब है जो भी साइन यहाँ पे रहेगा वही साइन के साथ ए बी सी का वैल्यू आ जाता है बस। तो आपको ये इतना बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगा, आप सिंपली उसको वैल्यू पुट करके आप अपना आंसर निकाल सकेंगे। ठीक है दोस्तों, एक बार मैं फिर बता रहा हूँ मैं क्या बोला हूँ। आप अगर ऑब्जर्व करें इस पोर्शन को और यहाँ जो वैल्यू आपका आया है उस पोर्शन को, तो क्या देखने मिल रहा है, ए का साइन क्या है प्लस, तो ए का वैल्यू +1, बी का साइन क्या है माइनस, बी का वैल्यू -1, सी का साइन क्या है माइनस, सी का वैल्यू -1। जो रहेगा वही वैल्यू आ जाएगा बस। यानी कि दोस्तों ये अगर मैथ आपको दिया जाता है तो आप यहीं पे लिख सकते हैं कि ए का वैल्यू 1 है, बी का वैल्यू -1 है, सी का वैल्यू -1 है। अब आपको जो भी वैल्यू पूछा गया है आप यहाँ पे पुट कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो थोड़ा ऑब्जर्व कीजिए और नेक्स्ट मैथ देखिए। ठीक है दोस्तों, तो देखिए ये भी प्रीवियस ईयर के एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है, मैंने यहाँ पे दिया है। अब आप इसे बिना पेन और पेपर का बनाने की कोशिश करें। मैंने आपको क्या बताया दोस्तों, आपको वैल्यू निकालना है a + b + c का मान क्या होगा। इफ़ इतना बराबर ये है देन फाइंड द वैल्यू ऑफ दिस, यानी इसका मान आपको निकालना है। तो इसका मान निकालने के लिए आपको a, b और c का वैल्यू पता होना चाहिए। तो मैंने a, b, c का वैल्यू पता करने का तरीका क्या बताया आपको, यहाँ पे जो भी साइन रहेगा उसी साइन के साथ, अपोजिट साइन नहीं करना है, जो साइन रहेगा उसी साइन के साथ ए बी सी का वैल्यू होता है। तो यानी a बराबर 1 हो जाएगा, b बराबर 1 हो जाएगा और c बराबर 1 हो जाएगा आपका। अब आपको पूछा है ये निकालने के लिए, तो 1 + 1 + 1 यानी कि 3, यही आपका आंसर है दोस्तों। ठीक है, तो देखिए किस तरह से बिना पेन और पेपर का आप बना पा रहे हैं, जस्ट केवल एक ऑब्जर्वेशन के कारण। आप ऑब्जर्व अगर करते कि इस तरह से ये होता है तो आप भी समझ जाते इस चीज़ को, लेकिन मैं आपको आपका ध्यान उस ओर ले जा रहा हूँ कि जिस तरह से आप बिना पेन और पेपर का बना सकें। अभी देखिए यहाँ पे इतना बराबर इतना दिया हुआ है, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ दिस, इसका वैल्यू निकालना है। मैंने आपको पहले ही बताया है यहाँ पे वो लोग कुछ भी निकालने के लिए कह सकते हैं, लेकिन आपका मकसद है ए, बी और सी का वैल्यू निकालना। अगर ए, बी, सी का आपको वैल्यू पता है, आप कुछ भी वैल्यू यहाँ पे वो लोग पूछे आप निकाल सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है, मैंने आपको बताया है कि यहाँ पे जो साइन ए, बी, सी का होता है उसी का वैल्यू उसी साइन में उसका वैल्यू आता है ए, बी, सी का, और हमेशा इसका वैल्यू 1 होता है, 1। तो ए बराबर आपका वैल्यू आ गया 1, बी बराबर वैल्यू आ गया -1 क्योंकि माइनस का साइन है, और सी बराबर आ गया -1 क्योंकि माइनस का साइन है। ए का साइन क्या है दोस्तों, ए के सामने में अगर कोई साइन नहीं है तो प्लस है, इसीलिए ए का वैल्यू प्लस में आया, बी का वैल्यू माइनस में आया क्योंकि यहाँ पे माइनस है, सी का वैल्यू माइनस में आया क्योंकि यहाँ माइनस है। बस ए, बी, सी का वैल्यू आपको पता हो गया। अब आप यहाँ पे वैल्यू निकाल सकते हैं। 2 × ए का वैल्यू 1 है, 1 -3 × बी का वैल्यू है -1 +4 × सी का वैल्यू -1 है, ये रहा -1। मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पे लिख रहा हूँ, अदरवाइज जब आप थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे तो आप खुद देख लेंगे कि -1 वैल्यू है, मैंने माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। लेकिन मेरा काम है आपको समझा देना ताकि आपको कहीं असुविधा ना हो। माइनस माइनस इंटू होगा तो प्लस, 3 × 1 = 3, और यहाँ पे प्लस और माइनस में गुना होगा तो माइनस, 4 × 4 हो जाएगा, 3 × 2 = 5, 5 में से 4 चला जाएगा 1। यही आपका आंसर है दोस्तों। अब आप देखिए किस तरह से आप यहाँ भी बिना पेन और पेपर चलाए बना सकते हैं। ए का वैल्यू आपका 1 है तो 2 × 2, लास्ट लाइन देखिएगा। बी का वैल्यू आपका -1 है तो -1 और ये माइनस +3 हो जाएगा। सी का वैल्यू देखिए माइनस है तो यहाँ पर अगर आप माइनस और यहाँ प्लस रखेंगे तो -4 हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए आप लास्ट स्टेप डायरेक्ट लिख पा रहे हैं, और 2 3 5, 5 में से 4 चला गया तो 1। यही आपका आंसर है। ठीक है दोस्तों, मैं और भी आपको मैथ दे रहा हूँ जो प्रीवियस ईयर में आया हुआ है और आप इसे खुद से सॉल्व करेंगे। ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। तो देखिए ये 2 मैथ मैंने आपको दिया है, आप इसे खुद से सॉल्व करें। a² + b² c² + 3 = 2 विदिन ब्रैकेट a - b - c, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ 2a - b + c। उसी प्रकार इतना बराबर ये दिया हुआ है, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ दिस। ठीक है दोस्तों, तो आप इसे नोट कर लें, वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके इसे अपने कॉपी में लिख लें, उसके बाद खुद से सॉल्व करें। ये कर दो। ठीक है दोस्तों, तो मैंने इसका आंसर आपको लिख दिया है। जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर 2 आएगा, और जब आप इसे भी सॉल्व करेंगे तो इसका भी आंसर 2 आएगा। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट मैथ देखिए। ठीक है दोस्तों, तो देखिए एक थोड़ा सा इसमें हल्का सा चेंजिंग है जो कि मैं आपको समझाऊंगा। ये भी प्रीवियस ईयर में पूछा गया है।
ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर इज इक्वल टू 2a माइनस 2b माइनस 2, देन फाइंड द वैल्यू ऑफ दिस। यहाँ पे इसी मैथ को यहाँ पे भी 2 है, यहाँ पे भी 2 है, यहाँ पे भी 2 है, इसको कॉमन लेके बाहर कर दिया गया है और इस तरह से दिया गया है। तो ये मैथ और ये मैथ दोनों सेम है, इसीलिए मैंने यहाँ पर और करके लिख दिया है। इस तरह से दिया जा सकता है या फिर इस तरह से दिया जा सकता है। इससे पहले वाले मैथ के साथ इसे ज़रा सा मैच करने की कोशिश कीजिए। इसमें देखिए सी पोर्शन नहीं है, यहाँ पे भी देखिए एक्स वाई जेड है, यहाँ पर आपका एक्स और जेड है मगर वाई नहीं है। तो जो नहीं रहेगा उसका वैल्यू आपका 0 हो जाएगा। सिंपल, आप इसे डिटेल में बनाइएगा, जिस तरह से मैंने आपको डिटेल सिखाया है आप देखिएगा वही आ रहा है। तो ज़रा सा देखिए, ए का वैल्यू यहाँ पे मेरा कितना हो जाएगा दोस्तों 1, बी का वैल्यू कितना हो जाएगा -1, क्योंकि जो साइन रहता है वही वैल्यू होता है। अब बात आती है सी की, तो सी का वैल्यू हो जाएगा 0, क्योंकि यहाँ पे सी है ही नहीं। इसलिए यहाँ पे जो पेयर बनेगा होल स्क्वायर वाला a माइनस बी का होल स्क्वायर में केवल 2 ही का बन पाएगा, तीसरा का नहीं बन पाएगा। तो जो c स्क्वायर आएगा दोस्तों वो एक्चुअली में c माइनस 0 का होल स्क्वायर है, तो c बराबर 0 ही आएगा आपका। ठीक है, तो इसलिए ये आप ध्यान रखें। मैंने आपको शॉर्ट में बताया कि a b c में इसमें जो पोर्शन नहीं रहेगा, जैसे यहाँ पे देखिए उन्होंने y नहीं दिया है तो y का वैल्यू 0 हो जाएगा। यहाँ पे देखिए उन्होंने c नहीं दिया है तो c का वैल्यू 0 हो जाएगा। बस सिंपल है, आप डिटेल अपने से बना लीजिएगा एक बार तो आपको सेटिस्फेक्शन हो जाएगा। अब हम वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पर 3 इंटू ए का वैल्यू 1, 2 इंटू बी का वैल्यू -1। एक ही बार हम कर दे रहे हैं दोस्तों, -1 और ये माइनस गुना करके +2 हो जाएगा, और c का वैल्यू तो 0 है ही हमारा, तो 3 + 2 यानी कि 5, यही आंसर है दोस्तों हमारा। 5। अब नेक्स्ट देखिए, इसे आप खुद से सॉल्व कीजिए। x का वैल्यू कितना होगा 1, y का वैल्यू कितना होगा, यहाँ पे देखिए y पोर्शन नहीं है यानी 0, z बराबर क्या होगा तो 1 होगा। तो ये देखिए इस तरह से x बराबर 1, y बराबर 1, z, इसका वैल्यू आपसे पूछा है तो 1 का होल क्यूब और ये 0 और z का 1 है, 1 का क्यूब, तो 1 + 1 यानी कि 2, यही आपका आंसर है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो देखिए इस तरह से हम लोगों ने, आप पहले डिटेल में बनाएं, उसके बाद आप बिना पेन पेपर का बनाने की कोशिश करें। इसमें इस ट्रिक को याद रखें कि यहाँ पे जिसका वैल्यू आपको नहीं दिया जाएगा, सी का नहीं दिया गया है, सी नहीं दिया गया है, जो नहीं दिया जाएगा उसका आंसर, उसका वैल्यू 0 हो जाएगा। इस तरह से आप बना सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, अगर अच्छा लगा हो तो हमारा ये वीडियो जरूर लाइक करें, और अब तक अगर हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में भी इसे शेयर करें। और कोई भी प्रॉब्लम, कुछ भी आपको असुविधा होता है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। धन्यवाद दोस्तों।